क्या इस ठंड की वजह से आपको भी सूखी खांसी हो गई है? वीडियो को एंड तक देखें। आज आपको मैं बहुत ही जबरदस्त कफ सिरप के बारे में बताऊंगा। नमस्ते दोस्तों, आज है मेरे चैलेंज का 15वां दिन। आज हम बात करेंगे फिनिसिडाइल डीएक्स की। फिनिसिडाइल डीएक्स एडवांस्ड में डेक्स्ट्रोमेथोफेन हाइड्रोब्रोमाइड के साथ फिनाइलएपिरीन हाइड्रोक्लोराइड और क्लोरोफिनाइलामाइन मैलेट होते हैं। सूखी कफ को रिकवर करता है। डिकंजेशन के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। अगर आपको जुकाम हुआ है और आपकी नाक बह रही है, उसमें भी बहुत अच्छा काम करता है। गले की खराश, एलर्जी जैसे सिम्टमों में भी ये काम आता है। अबोट कंपनी की तरफ से आता है और इसका एमआरपी 155 होता है। मेरी वीडियो देख के इसका सेवन ना करें, इसको हमेशा डॉक्टर की सलाह पर ही लेना चाहिए। ऐसी और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।